हाँ जी मिठियों की हाल है, ठीक हो? अज तुहाडे वास्ते स्पैशल चीज़ लैके आए हैं कम प्राइस दे विच। आईटेल P40 4 GB रैम, 3 GB एक्सटेंडर रैम, 64 GB मैमरी, 6000 mAh बैटरी टाइमिंग, 18 वाट फास्ट चार्जर है, 13 MP कैमरा। तो अनबॉक्सिंग की वीडियो चेक कराइए। बहुत ही प्यारा कलर है, बहुत प्यारी डिज़ाइन है। तो एक्सेसरी नाल चेक कराइए। कवर, चार्जर, हैंड फ्री। जिस भाई नूं चाहिदा होवे खान जी मोबाइल, राणा चौक, मलकवाल विजिट करो।